श्यामगंज गांव बहुत शांत था। खेत दूर तक फैले हुए थे। चिड़िया मीठा गाना गाती थी, लेकिन एक साया छुपा हुआ था। गांव के किनारे एक पुराना हवेली खड़ा था। गांव वाले उसके बारे में फुसफुसाते थे। वे कहानियां सुनाते थे। हवेली कभी बहुत बड़ा था, अब वह टूट रहा था। दीवारों पर बेलें चढ़ गई थी। खिड़कियां अंधेरी आंखों जैसी थीं। लोगों ने कहा कि इसमें भूत है। एक अजीब सी आकृति दिखाई देती थी, एक बुढ़िया। वो तैरती हुई लगती थी। वो हमेशा हवेली के पास रहती थी। कोई भी उसके पास जाने की हिम्मत नहीं करता था। वे बुढ़िया से डरते थे। वे हवेली के राज से डरते थे। श्यामगंज में जिंदगी चलती रही, लेकिन हवेली वैसी ही रही, अनजाने का एक निशान। एक दिन एक जवान लड़की आई। उसका नाम राधा था। वो अपनी मौसी के पास आई थी। राधा अलग थी। वो बहादुर और जिज्ञासु थी। उसने फुसफुसाहट सुनी। उसने हवेली के बारे में सुना। राधा डरी नहीं, वो उससे आकर्षित हुई। वो सच्चाई जानना चाहती थी। एक दोपहर उसने फैसला किया, वो हवेली जाएगी। मत जाओ राधा, खतरनाक है। लेकिन राधा नहीं मानी। वो रहस्य की ओर खींची चली गई। जैसे ही वो हवेली के पास पहुंची, हवा ठंडी हो गई। उसकी रीढ़ में सिहरन दौड़ गई, लेकिन राधा चलती रही। हवेली बहुत बड़ा दिख रहा था। दरवाजा अपने आप खुल गया, जैसे उसे बुला रहा हो। राधा अंदर चली गई। उसके चारों ओर धूल उड़ गई। छत से मकड़ी के जाले लटके हुए थे। हवा भारी और स्थिर थी। अचानक उसने उसे देखा, बुढ़िया को। वो दालान के आखिर में खड़ी थी। अंधेरे में उसकी आंखें चमक रही थी। राधा का दिल तेजी से धड़क रहा था। वो भागना चाहती थी, लेकिन उसके पैर जमीन से चिपके हुए थे। तुम कौन हो? बुढ़िया मुस्कुराई। ये कोई अच्छी मुस्कान नहीं थी, ये ठंडी और खतरनाक थी। इस हवेली में राज छुपे हैं, राज जो तुम्हें नहीं जानने चाहिए। बुढ़िया की आवाज गूंजी। राधा फंस गई हुई महसूस कर रही थी। वो भागना चाहती थी, लेकिन हवेली ने उसे बंदी बना लिया था। कौन से राज? बुढ़िया उसके करीब आ गई। पुराने राज, राज जिन्हें भूल जाना ही बेहतर है। राधा पीछे हटी। वो गिरे हुए झूमर से टकरा गई। जैसे ही वो गिरी, बुढ़िया गायब हो गई। राधा उठकर खड़ी हुई। वो दरवाजे की तरफ भागी, लेकिन वो खुला नहीं। वो फंस गई थी, ठीक उसी तरह जैसे बाकी लोग फंसे थे जिन्होंने अंदर आने की हिम्मत की थी। राधा फिर कभी नहीं दिखाई दी। हवेली खामोश खड़ी रही। उसके राज सुरक्षित रहे और श्यामगंज गांव फुसफुसाता रहा।